आपने कई बार पक्षियों को पेड़ों पर बैठा हुआ देखा होगा और इसके साथ ही आपने पक्षियों को जमीन पर चलते हुए भी देखा होगा। लेकिन क्या आपको पता है कि ऐसा कौन सा पक्षी है जो कभी भी धरती पर पैर नहीं रखता? इस पक्षी का नाम है हरियल। हरियल बर्ड भारत में पाया जाता है और जब भी ये बैठता है तो ये बर्ड सिर्फ पेड़ों पर ही बैठता है। ये इस बर्ड की खासियत है। इसे सुनकर आप सोच रहे होंगे कि ये पक्षी क्या खाता और पीता होगा। ये बर्ड पेड़ों पर पाए जाने वाले रसदार फलों को खाता है, जिससे इसे पानी पीने की जरूरत नहीं पड़ती। इसी के चलते यह जमीन पर कभी कभी ही पैर रखता है। हेलो दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर लो एंड वेट फॉर नेक्स्ट वीडियो।